ये बर्ड का बच्चा तो आप लोगों को याद ही होगा। अब देखिए ये कितना बड़ा हो गया है। इसको इस सिचुएशन में देख के मुझे काफ़ी रिलीफ फील होता है, क्योंकि जब ये मेरे पास आया था तो मुझे इसके बचने के चांसेस बहुत कम लग रहे थे। उस टाइम पे ये हार्डली 1 दिन का था, और जैसे कि मैंने आप लोगों को पिछली रील में बताया था, इसके पेरेंट्स ने इसको फीड कराना बंद कर दिया था। तो जब ये मेरे पास आया था तो ये बहुत ही कमज़ोर था, पर अब थैंक गॉड ये बड़ा हो गया है और एक सेफ एज पे आ गया है जहाँ से इसके बचने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। अब तो ये खाना भी अच्छे से खा लेता है, और जैसे मैं इसको अपने रूम में खुला छोड़ता हूँ तब ये मेरे पीछे पीछे भागने लगता है। चलिए अब हम आप लोगों से अगली वीडियो में मिलते हैं। बाय।